हेलो दोस्तों, आज हम वॉल फैन बनाने जा रहे हैं जो कि ये बुश शाफ्ट इसके गड़बड़ है और इसको हम बदलने का दिखाएंगे। अब ये देखिए, हमने पहला इसका बैक साइड का पल्ला हमने खोल लिया है। खोलने के बाद इसकी हम फ्रंट टाइप की जाली खोल लेंगे और इसकी चकनेट निकालने के बाद इसके जो 4 नट बोल्ट हैं ये भी खोल लेंगे। इसको खोलने के बाद हम इसमें अब प्रोसेस आएगा इसका बुश बदलने का। अब इसके बुश बदलने की प्रक्रिया को देखिए, हमने ये देखिए, ये दिखा रहे हैं आपको, एयर गैप हो गई, इस वजह से ये जाम पकड़ रहा था। अब ये आप वैसे तो हम इसको आइडिया से कर लेते हैं, लेकिन आप हैं तो जो है इसको नाप भी कर सकते हैं। अब इसको देखिए, हमने ये पुराना बुश हटा के नया बुश लगाएंगे। ये देखिए, नया बुश इस तरह से लगाएंगे और इसका ये हमने पुराना नमदा हटा देंगे और नया नमदा लगा देंगे, क्योंकि ये पुराना नमदा अगर लगाते तो फिर वही दिक्कत आती। आज नहीं आती तो महीने 1.5 महीने बाद ये दिक्कत आती। अब इसको हमने देखिए, इसकी पत्ती प्रेसिंग प्लेट लगा देंगे। लगाने के बाद इसको हथौड़ी की सहायता से इसको आराम से हम कस लेंगे। ये देखिए, इस तरह से होते हैं, इसको आराम से निकालना होता है। ये देखिए, अब इसके नमदे हमने देखे, उसमें तो बदल ही दिए थे, इसमें भी बदल देंगे। इस तरह से प्रेसिंग प्लेट भी लगा देंगे, जिस तरह से उसमें लगाया था। अब ये देखिए, प्रेसिंग प्लेट हम दबा के इसको वैसे तरीके से करेंगे जो हमने इसका फ्रंट साइड का पल्ला किया था। ये देखिए, हमने इसमें नीचे से हमने एक वाशर टाइप की लगाई हुई है, जिससे कि हमारा दबाव बना सके। इसको वही तरीके से अब इसको आराम से हम इसके कंडेंसर वाले वायर निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसका बैक साइड पल्ला स्टेटर के साथ अच्छी तरीके से इसको बैठा लेंगे। बैठाने के बाद इसमें हम जो रोटर डालेंगे, रोटर में जो है जो 1-2 वाशर कम हो उसको और बढ़ा लेंगे। ये देखिए, हमने हल्का सा तेल डालेंगे इसमें। तेल डालने के बाद इसको आराम से बैठा लेंगे। अगर इसमें ध्यान देने की एक और ज़रूरत होती है, अगर आप इसमें शाफ्ट बैठा रहे हैं तो ज़रा से भी टेढ़ी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये फिर बाद में दिक्कत करेगा। अब ये हमने आगे फ्रंट साइड का जो है पल्ला बैठा लिया है। अब ये हम जो है क्रॉस बाय क्रॉस इसके पेंच लगा के देखेंगे, फिर इसको चलाएंगे। ये इसको पहले तो हम कस लेते हैं। कसने के बाद देखिए, हमने ये चला के देखा है तो इसको अच्छी तरह से चल रहा है। अब इसको हम नंबर आता है, इसको हमने बारी बारी से जाली टाइट कर लेंगे। जाली टाइट करने के बाद इसमें अब ये देखिए, हमने जो है हटा देंगे। अब इसमें जो है जाली के साइड वाला पल्ला टाइट करेंगे, जिसमें कि हमारी जाली टाइट होगी और चकनेट टाइट होगा। ये देखिए, हमने जाली रख के इसका चकनेट टाइट कर देंगे। अब इसमें फिर ये ब्लेड लगा के देखेंगे। ब्लेड लगाएंगे, ब्लेड लगा के इसका ऊपर वाला भी नट लगा लेंगे। अब ये देखिए, हमने चला के देखा तो बहुत ही अच्छी तरीके से शानदार ज़बरदस्त चल रहा है। ये देखिए, हमने स्पीड भी कंट्रोल करके देखा तो बहुत ही अच्छी तरीके से चल रहा है।